अस्सलाम वालेकुम जी व्यूवर्स, आज हम आपके साथ एक न्यू रेसिपी के साथ हाज़िर हुए हैं। आज हम बनाने जा रहे हैं चिकन कढ़ाई दही वाली, जिसके लिए हमें चाहिए आधा किलो चिकन, 1.5 पाव दही लिया हमने, 1 प्याली ऑयल, हरा धनिया, हरी मिर्चें 2 अदद, 2 इंच का टुकड़ा आप लेंगे हम अदरक का, 1 चम्मच ज़ीरा, 1 दालचीनी का टुकड़ा, हस्बे ज़ायका काली मिर्च और नमक। तो हम शुरू करते हैं। एक बर्तन लेंगे, इसमें हम डालेंगे ऑयल। अब इसमें मैं डालूंगी चिकन को फ्राई करेंगे। चिकन फ्राई हो रहा है। अब इसमें मैं डालूंगी ज़ीरा, नमक, काली मिर्च, दही को हम अच्छी तरह से फेंट लेंगे। अब इसमें जाएगा दही। अब इसको अच्छी तरह से पकाएंगे कि चिकन रेडी हो जाए। अब इसको मैं ढक दूँगी। तो जी व्यूअर्स, चिकन हमारा बनकर रेडी हो चुका है। अब मैंने इसको डिश आउट किया है। तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो आप लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स करें और मुझे बताएं कि आपको ये कैसी लगी। अल्लाह हाफिज़।